वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आज हम करने जा रहे हैं टेरेस बॉनफायर पार्टी। कितने बजे लगी है? इधर देखो ये किन्नी को मेरे को पर्चे नहीं है। किन्नी को आग बहुत है। तो गाइस सबसे पहले हम खाने जा रहे हैं मैगी। तो गाइस अब हम खेलने जा रहे हैं पासिंग पिल्लो गेम। हमने क्या करना है, इसमें पिल्लो को थ्रो करना है और जब सॉन्ग रुक जाएगा और जिसके पास भी पिल्लो होगा वो अपना फेवरेट सॉन्ग सुनाएगा एटलीस्ट 1 पैरा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। तो इसने अपना कोई भी फेवरेट सॉन्ग सुनाना है, 1 पैरा कोई भी। माहौल पूरा वेवी हाय वेवी तू भाਵੇਂ ਕਦਾ ਸੂਟ ਕਦੇ ਕਦੇ ਪਾਵੇ ਨੇਵੀ ਤੂੰ ਰੋਜ਼ ਅਜ਼ਮਾਉਂਦੀ ਪਤਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਤੂੰ ਲਾ ਕੇ ਯਾਰੀ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾ ਫਿਰੇ ਕਹਿੰਦੀ ਫਿਰੇ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। तो गाइस मेरे पर आया बस पे आ रहे तुमने क्या चुप हो जा, सातवीं फेल। चुप, एक शब्द नहीं बोल। वे मैं फिर आसमानी मैनू धरती ते डोल दिया कुछ भी नहीं जेड़े मैनू बड़ा कुछ बोल दिया। आई डोंट केयर दुनिया की बोल दी। मैं तो देना है जवाब मेरी मां नू मैं करदा उमर दे साहब नाल थोड़ा रुतबा थोड़ा नहीं बाड़ा है खलाखी चढ़दा अखा च अथू दी कोई शह बोलदी एवें नहीं को दुनिया तो की चढ़दा ओ पिछले कोई कर्मा दा धनी लगदा है चाफे मेरे बाले खवाजा मिठिए ओ चोबरे ते तेरे उत्ते नूर दा सदानी दा उठूगा जवानी जिते ना जा मिठिए। हम करने जा रहे हैं फ्लिप द बॉटल चैलेंज और जो भी फ्लिप कर लेगा वो कुरकुरे या चिप्स कुछ भी खा सकता है। चलो मैं इससे स्टार्ट करते हैं। किसी से बोतल जो है फ्लिप नहीं हुई तो अब हम इसे खाने लगे हैं। ये थी आज की हमारी बॉनफायर पार्टी की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। हम आपको मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए